गंगा नदी के सारे महत्वपूर्ण फैक्ट्स सिर्फ 1 मिनट में। अगर ये पॉइंट्स याद हो गए तो जीके में आपका लेवल अलग ही दिखेगा। गंगा नदी भारत की सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र नदियों में से एक है, इसलिए इसे भारत की जीवन रेखा भी कहा जाता है। इसका उद्गम उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में स्थित गंगोत्री हिमनद के गौमुख से भागीरथी नदी के रूप में होता है। वहीं अलकनंदा नदी का उद्गम सतोपंथ हिमनद क्षेत्र से माना जाता है। देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा के संगम के बाद इस नदी को गंगा नाम मिलता है। गंगा नदी की कुल लंबाई लगभग 2500